दोस्तों, अगर आप भी सोचते हैं कि यूनिवर्स में वायुमंडल नहीं है तो वहाँ पे किसी भी प्रकार की साउंड नहीं होती होगी, लेकिन आप गलत सोचते हैं। हमारे यूनिवर्स में प्लैनेट, मिल्की वे और खुद यूनिवर्स का साउंड मौजूद है, जिसको साइंटिस्टों ने सैटेलाइट की मदद से रिकॉर्ड किए हैं। हालांकि दोस्तों, आप उस साउंड को यूनिवर्स में नहीं सुन सकते हैं। इसका दो रीजन है। पहला रीजन है कि वहाँ पे किसी भी प्रकार का वायुमंडल मौजूद नहीं है, और दूसरा रीजन ये है कि वहाँ पे जो भी साउंड मौजूद है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फॉर्म में मौजूद है, जिसको सुनना इम्पॉसिबल है। तो चलिए साइंटिस्टों द्वारा रिकॉर्डेड साउंड को एक एक करके सुनते हैं, और आपसे अनुरोध है कि इस साउंड को सुनने से पहले आप हेडफोन का यूज करें, ताकि वो साउंड क्लियर और स्पष्ट रूप से आपको सुनाई दे सके। यूनिवर्स का साउंड। सन का साउंड। मून का साउंड। अर्थ का साउंड। मार्स का साउंड। जुपिटर का साउंड। मरकरी का साउंड। सैटर्न का साउंड। वेनस का साउंड। नेपच्यून का साउंड। यूरेनस का साउंड। प्लूटो का साउंड। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी और इसमें से कौन सा साउंड सबसे बेस्ट लगी वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ।